बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हफ्ता के रोज़ मुल्क के बेशतर इलाकों में मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा? कल शाम रात से शुरू होने वाले अचानक से शदीद और तूफ़ानी मगरबी सिलसिले की वजह से आज मुल्क के कौन कौन से इलाकों में बारिश का इम्कान, बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हूँ। ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक आज मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि शुमाली इलाकों में शदीद सर्द और मतला बरआलूद रहेगा। बालाई खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और उससे मुल्हिका पहाड़ी इलाकों में मतला बरआलूद रहने के अलावा गरज चमक के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान। इस दौरान वस्ती पंजाब में चंद मकामात पर गरज चमक के साथ तेज से तूफानी बारिश और गरज चमक के साथ बाज़ इलाकों में मूसलाधार बारिश भी हो सकती है। तफसीलात के मुताबिक पंजाब में मरी, गिलियात और मुल्हिका इलाकों में मतला बरआलूद रहने के अलावा बाज़ मकामात पर वस्ती पंजाब में बारिश के इम्कानात अगले 24 घंटों के दौरान मौजूद रहेंगे। सिंध के ज़्यादातर इलाकों में मौसम खुश्क रहने के अलावा तेज़ हवाएं चलने का इम्कान। खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहने के अलावा बालाई और वस्ती इलाकों में गरज चमक के साथ तूफ़ानी बारिशें मुतवक्के, जबकि कल से सिस्टम में शदीद इजाफे के बाद खैबर पख्तूनख्वा के तमाम इलाकों में बारिशें होंगी। जबकि हफ्ता के रोज़ सुबह बलूचिस्तान में तेज़ हवाएं चलने का इम्कान। शुमाली अजला में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। कल से बारिशों की शिदत में इजाफे की सूरत में आने वाले 3 रोज़ तक मुल्क के तमाम इलाकों में वक्फे वक्फे से बारिशें जारी रहेंगी। अपने इलाके के मौसम से बाखबर रहने के लिए शहर का नाम कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़।